नहीं नहीं ये इनसिक्योरिटी है कल सीएम साहब ने जब इनोग्रेशन किया आज डीसीएम को लाने की जरूरत नहीं थी वो तो सिर्फ इनसिक्योरिटी की अगर आप करें तो हम भी करेंगे लेकिन जैसे मैंने कल कहा था कि ये टेस्ला 2022 साल में महाराष्ट्र में आ सकती थी तब मैंने भी टेस्ट करी थी और तब अगर केंद्र सरकार अड़चने नहीं निर्माण करती तो टेस्ला महाराष्ट्र में आ जाती दूसरी बात यह है कि जो टेस्ला हमको पच्चीस लाख में मिल सकती है आज साठ लाख में मिल रही है जिम्मेदार कौन है तो ये भी सोचना जरूरी है और एक किसी इंडिविजुअल कार कंपनी के पीछे जाने के सिवा मुझे लगता है ईवी पूरा जो कार कंपोनेंट है उसके पीछे नहीं देखिए ये ये थोड़ा हाउस में ऐसे हंसी मजाक का माहौल होना भी चाहिए नहीं तो कभी कभी आप देखते हो खींचातानी बहुत हो जाती है लेकिन मुझे लगता है कि पार्टीज के बियॉन्ड जब आप हाउस में बात करते हो तो ऐसे संवाद होना चाहिए सिर्फ बात नहीं होता आता बगा मैं तुम्हारे एवडेज तो। भीती को जाती हो वाला महत्वी नहीं पण एक महत्वाचं आहे की असं वातावरण आनंदाचं वातावरण नेहमी हाऊसमध्ये असायला पाहिजे तुम्ही बघाल की प्रत्येक वेळी भांडायला द्वेष घृणा हे नको काही काही वेळा अशा मजा मस्किरी असेल कधी कधी अशा जुन्या आठवणी असतील त्या आल्या पाहिजे देखे महाराष्ट्रामध्ये हर कोई मराठी बोलताय और uh, मुझे लगता है उससे इसका कोई झगड़ा ही नहीं है पहली बात तो यही है ये हमारा विरोध हिंदी की शक्ति को है या तीसरी भाषा की शक्ति को है फिर वो भरे फ्रेंच हो या स्पेनिश हो कोई भी हो वो भी किस स्टैंडर्ड uh, के लिए तो पहली की कक्षा के विद्यार्थियों के लिए आप सोचिए अगर आप पहली कक्षा में होते तो क्या आप तीन भाषा सीख सकते हो नहीं तो बाकी भाषा सबकी तो आती है आज अभी हम कौन कौनसी भाषा में बोल रहे हैं आता आता का सोबत जो खेचन घेउन गेले जड़त मना हृदय तो मैं महित नहीं बुढ़सा देखिए भाजपा का तो यही खेल होता है की झगडा रूल तो आपल्या परिसरातील बातम्या आमच्या पर्यंत पोहोचवण्यासाठी स्क्रीन वर दिलेल्या क्रमांकावर संपर्क साधू शकता दूरध्वनी क्रमांक एट सिक्स फाय टू फोर वन फोर थ्री फोर थ्री